क्या तुमने कभी सोचा है कुछ लोग सोते वक्त इतनी जोर से खराटे क्यों लेते हैं? तो देखो, जब हम जगते हैं तो हमारा गले का, मुंह का और नाक के मसल्स एकदम अलर्ट होते हैं। सब कुछ स्मूथली काम करता है। लेकिन जैसे हम नींद की दुनिया में चलते हैं, बॉडी एकदम रिलैक्स हो जाती है। गले के मसल्स धीरे धीरे ढीले पड़ने लगते हैं और जहाँ से हवा अंदर जाती है वो रास्ता पतला होने लगता है। अब सोचो, हवा को उस पतले रास्ते से गुजरना पड़ रहा है। क्या होगा? बिल्कुल वही जो एक पतली गली में तेज हवा के चलने से होता है, वाइब्रेशन। और वही वाइब्रेशन बन जाता है स्नोरिंग।